दोस्तों ये मेरा HP का लैपटॉप है जिसमें एक प्रॉब्लम आ रही है। जब भी मैं इसको ऑन करने की कोशिश कर रहा हूँ तो इसकी पावर की तो लाइट जल रही है, जैसे मैंने पावर की ऑन, उसके अलावा इसमें कोई स्क्रीन पे कुछ नहीं आ रहा है। और साथ के साथ पावर के साथ साथ इसकी एक F12 जो यहाँ पे वाईफाई वाली लाइट है वो जल रही है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। और उसके अलावा इसके कैप्स लॉक की लाइट ब्लिंक कर रही है बार बार। तो दोस्तों इसमें जो स्क्रीन पे तो कुछ नहीं आ रहा, बट सिस्टम मेरा लैपटॉप ऑन हो रहा है बट स्क्रीन पे कुछ नहीं आ रहा है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम जो भी होती है लैपटॉप पे, ये होती है बायोस की प्रॉब्लम हो सकती है या आपका रैम की प्रॉब्लम हो सकती है। तो एक बार बेटर है कि आप रैम को चेक कर लीजिए, एक बार सिस्टम को खोल के रैम को निकाल के उसको साफ कर लीजिए और फिर उसको लगाने के बाद दोबारा कोशिश करिए ऑन होता है या नहीं होता। चलो दोस्तों मैं पहले अपने रैम को ही चेक कर लेता हूँ। एक बार लैपटॉप को ऑफ कर लेते हैं फोर्सफुली और उसके बाद इसके रैम को निकाल लेते हैं। रैम को निकाल के इसको क्लीन करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों मैंने इसका रैम का जो, क्योंकि HP का जो मेरा मॉडल है इसका रैम के लिए अलग से एक मेरे को पूरा लैपटॉप नहीं ओपन करना पड़ा, रैम सेक्शन नहीं ओपन करना पड़ा। अब 1 बाय 1 मैंने दोनों रैम को निकाल लिया और साथ में इन रैम के एरिया जहाँ पे रैम लगी थी वहाँ पे ब्रश से आराम से इजीली आप इसको क्लीन कर सकते हो। अगर आपके घर में पेट्रोल हो तो आप पेट्रोल से रैम को भी क्लीन कर सकते हो, मतलब ब्रश पे पेट्रोल लगा के रैम को क्लीन कर लो, या नॉर्मली विदाउट पेट्रोल भी क्लीन कर सकते हो। वैसे अभी मैंने विदाउट पेट्रोल ही क्लीन किया है। उसके बाद दोस्तों एक बार मैं रैम को लगा लेता हूँ। बहुत बार क्या रहता है, हमारी जो रैम होते हैं वो ढीली हो जाती है। तो एक बार मैंने दोनों रैमों को लगा के इसको ओपन करने की कोशिश की दोबारा से। दोनों रैम को लगा के मैं जैसे ओपन करता हूँ तो देखता हूँ क्या पता ये ओपन हो या ना हो। दोस्तों अभी भी मेरी कैप्स लॉक की लाइट जल रही है, इसका मतलब मेरा रैम का प्रॉब्लम नहीं है। फिर भी एक बार मैं कोशिश करता हूँ कि क्योंकि मेरे पास 2 रैम लगी हैं, एक रैम को निकाल के दूसरे रैम से ओपन करने की कोशिश करता हूँ इसको। क्या पता, जरूरी नहीं कि मेरे दोनों रैम खराब हैं, हो सकता है मेरा एक रैम खराब हो। तो एक बार मैं रैम को निकाल के 1 बाय 1 पहले इस रैम से अगर ओपन हो जाता है तो बेटर है, नहीं तो इस वाले दूसरे अगली बार पे इस वाले रैम को लगा के दूसरी वाली रैम को निकाल लूँगा। जैसे मेरा दोस्तों उस वाले रैम से भी ओपन नहीं हुआ तो मैं अब दूसरी रैम को लगा लेता हूँ। दोस्तों अभी स्क्रीन पे लाइट तो आ गई बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ रही है, द फाइल इज पॉसिबली क्रैप्ट लिखा रहा है। तो शायद मेरे हिसाब से मेरी रैम अभी ढंग से नहीं लगी है। तो एक बार, क्योंकि मैंने अभी इसका केस भी बंद नहीं किया, तो एक बार मैं रैम को ना नीचे से प्रेस कर लेता हूँ ताकि प्रॉपरली रैम लग जाए। उसके बाद अगर रैम मेरी ढीली होगी तो बाद में मैं इसको ठीक कर लूँगा। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने जैसे ऑन किया मेरा सिस्टम ऑन हो चुका है। तो इसका मतलब यह है कि मेरा एक रैम खराब है, एक रैम सही है, तो जिसकी वजह से मेरा सिस्टम लैपटॉप प्रॉपरली ओपन नहीं हो पा रहा था। जैसे दोस्तों मैंने अभी इस वाले रैम से देखा कि मेरा सिस्टम ऑन हो गया, इसका मतलब मेरा एक ही रैम प्रॉब्लम में है, एक रैम खराब हो चुकी है, दूसरी रैम सही है। तो अभी आप जैसे आप देख पा रहे होंगे मेरी 4 GB रैम दिखा रहा है, पहले मेरे इसमें 8 GB रैम थी। तो दोस्तों मेरे सिस्टम में से 2 रैमों में से एक रैम खराब थी, तो मैंने पहले तो दोनों रैमों को क्लीन करके एक बार कोशिश की कि अगर मेरा लैपटॉप चल जाए, तो वो चला नहीं। उसके बाद मैंने दोनों रैमों को 1 बाय 1 करके एक बार मैंने पहले रैम को निकाला और सिंगल रैम से ओपन करने की कोशिश की, तो वो रैम खराब थी। जो रैम मैंने रिमूव की थी उसको मैंने लगाया और जो पहले रैम लगी थी उसको निकाल के दूसरे रैम को लगाया, तो जिसकी वजह से मेरा लैपटॉप ओपन हो गया। तो दोस्तों आप देख पाए होंगे जैसे कि मेरा लैपटॉप में प्रॉब्लम कुछ नहीं थी, बायोस की भी प्रॉब्लम नहीं थी, रैम की प्रॉब्लम थी। मेरा एक रैम खराब हो चुकी थी जिसकी वजह से मेरा सिस्टम ऑन नहीं हो पा रहा था। बीच में ऐसा नहीं कि ये ऑन ही नहीं हो पा रहा था, कभी कभी ये ऑन हो रहा था बट हमेशा ऑन नहीं हो रहा था। तो मेरा एक रैम जो खराब था उसकी वजह से मेरा सिस्टम प्रॉब्लम कर रहा था। तो आप चाहो तो अपने इस लैपटॉप को भी घर में ऐसे चेक कर सकते हो। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।